नमस्कार मी हुमा सय्यद माय टी मराठी चोवीस तास मध्ये आपलं स्वागत आहे आपण पाहूया आजची लायबा इंटरनॅशनल हज उमराह टूर्स न घडविली भाविकांची उत्तम प्रकारे हज यात्रा टूर्स उत्तम सेवेनं भाविक भारावले सेवाभावी भावी वृत्तीनं भाविकांना विविध सोयी सुविधा उपलब्ध अमजद खान मुस्लिम धर्मियांमध्ये हज आणि उमराह या यात्रांना अतिशय महत्व आहे आयुष्यात एकदा तरी या पवित्र ठिकाणी भेट देण्याची एका मुस्लिम बांधवांची इच्छा असते यावर्षी हजला गेलेल्या भाविकांची शहरातील लायबा इंटरनॅशनल हज उमराह टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सच्या वतीनं यशस्वी यात्रा घडविण्यात आली आहे तर वर्षभर वर तायबाच्या माध्यमातून उमराहाची यात्रा सुरू असते भाविकांना उत्तम प्रकारे मिळणारी सर्व प्रकारच्या सेवेमुळे भाविकांचा देखील या टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सच्या पसंती आहे अशी माहिती संचालक अमजद खान यांनी दिली आहे सौदी अरेबियातील मक्का इथं दरवर्षी हज यात्रा असते तर वर्षभर वर भाविक उमराहासाठी मुस्लिम यात्रेकरू मक्का या पवित्र शहरात जातात हज यात्रेला इस्लाम धर्मातील प्रमुख पाच कर्तव्यांपैकी एक मानलं जातं तर कोरोनानंतर उमराह करण्यासाठी भाविकांची मोठ्या संख्येनं वाढ झाली आहे लायबा इंटरनॅशनल हज उमराह टूर्स अँड ट्रॅव्हल्सच्या माध्यमातून सेवाभाव वृत्तीनं अल्पदरात भाविकांना सेवा उपलब्ध करून दिली आहे जिल्ह्यासह महाराष्ट्रातून या ट्रॅव्हल्सला पसंती मिळतीय मक्काजवळील हॉटेल उत्तम प्रकारची सेवा भारतीय पद्धतीचं उत्तम जेवण आदी सुविधा हे लायबाचं खास वैशिष्ट्य आहे नुकतेच हजला गेलेले शंभर यात्रेकरू आपली हज यात्रा पूर्ण करून परतले आहेत उत्तम प्रकारची सेवा देऊन कुटुंबातील व्यक्तींप्रमाणे देखरेख करण्यात आल्याची भावना यात्रेकरू भाविकांनी व्यक्त केली आहे यात्रा करून परतलेल्या भाविकांचे मुकुंदनगर येथील लायबा इंटरनॅशनल हज उम्रहा टूर्स एंड ट्रैवल्स का कार्यालय स्वागत करना तला तो सलामकम र्ल वरकता अलहमद ला अहमदनगर से सबसे पहला ग्रुप जो हमारा 19 जुलाई का गया था अलहदिल्ला आज उनकी सही सलामत आफ़ियत के साथ में रवानगी हुई है माशाल्लाह सारे हाजी जो है वो खुश हैं और उनको जो अरकान कराए गए हैं चार उम्र हम लोगों ने मक्का से किए हैं माशाल्लाह मदीना में भी उनका बहुत अच्छा इंतज़ाम था खाना पीना महाराष्ट्र के तर्ज का था माशाल्लाह हमारे एक हाजी साहब है अभी साथ में उनसे अब उन पूछ भी सकते हैं कि भाई कैसा आ रहा हाजी साहब बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं सब बात अच्छा था खाने पीने की कोई दिक्कत नहीं घूमने फिरने की कोई दिक्कत नहीं और हाजी साहब हमेशा हमारे साथ में ही थे इसलिए बिल्कुल आराम से जाता पेड़ता हो गया कोई तकलीफ़ नहीं तकलिणे हो गई ऐसा ही चले होटल विटल का भी बहुत इंतज़ाम बेहतरीन था खाना अच्छा था टाइम टू टाइम था जितना मांगता उतना था ये सब बातें है लोगों से क्या बोलना चाहिए लोगों से तो मैं बोलूँगा भाई जिसको जाना जाना है समझो आप उम्रे को उन्होंने लाइबा टूर से जाना और मैं मेरा यहाँ से आगे भी मेरा परिवार है मेरे परिवार में के जो भी जाएंगे मैं लाइबा टूर से ही भेजूँगा क्योंकि बहुत अच्छा टूर तो है अजबिल्लमिन शैतान बसमीम्ल वबारिक सदैद महमदिन बिल्कुल बदफियत लब्दान शिफ़ा नूरबारब्दा सल्लाबीआल सलातम सलामन आल क्या रसोल सल्ला तसल्ल का लाख शिक्र अज़ीम है उसने हमें लाइबा टूर से उम्र का सफ़र कामयाबी के साथ अता फरमाया और खुदा के फजल करम से तमाम हाजी अहमद नगर सही सलामत पहुँचे है ये अल्लाह ताला का बड़ा करम है उसने हमें लाइबा टूर से जोड़ दिया आप तमामी हजरात से भी गुज़ारिश है कि आप इस टूर का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाए अपने करीबी रिश्तेदार दोस्त बिरदर सबको इनसे जुड़ने की हिदायत अता फरमाएँ इन्होंने जो कुछ भी इंतज़ाम किया खुदा के फजल करम से सब सही सही इंतज़ाम किया किसी किस्म की परेशानी नहीं आई कोई रसुआ फुगा कुछ नहीं है कोई गिला शिकवा नहीं है और जो कुछ भी इंतज़ाम हुआ खाने का रहने का और गाड़ियों का सब सही सही इंतज़ाम किया गया इनके जानिब से अल्लाह ताला इन्हें जजाय खैर आता फरमाए और मक्का और मदीना दोनों जगह पर हमें जो है तो हराम शरीफ के बिल्कुल करीब होटल नसीब हुआ इनके जानिब से इनके इंतज़ाम की वजह से इनकी, इनकी कोशिशों का को ये फल है ये नतीजा है अल्लाह ताला इन्हें हर चीज़ में कामयाबी अता फरमाए और इसी तरह इनकी दिन दूनी रात चौक में अता फरमाए अल्लाह दोबारा दुआ है कि जितने भी हाजी सही सलामत आए वो तमाम की ख्वाहिश है फिर से इस टूर में जुड़ जाए और फिर से उम्र का सवाब हासिल करे हम तमाम हजरात की भी यही ख्वाहिश है जो भी वहाँ से वापस आता है उसकी दोबारा ख्वाहिश होती है लेकिन टूर सही होना चाहिए यह टूर सही है बिल्कुल सही है बिल्कुल सही है खुदा का फसल करम है अल्लाह ताला इनके जो है तो कारोबार में बरकत अता फरमाए और इसी तरह इनके रिस्क में और कारोबार में बेहद बरकत अता फरमाए आमीन सुम आमीन ताला दुआ को भी कबूल फरमाए रसूल करम सल्लम के सद के तफ़ैल में मैं सैयद हफीजुद्दीन मैं खुद लाइबा टूर से यह अभी के टूर के पहले मैं जा चुका हूँ और इनकी जो खिदमत करते ये सब लोगों की एक नंबर से इनकी ऐसा कोई टूर नहीं है और अभी मेरे रिश्तेदार गए थे उन्होंने भी बहुत तारीफ़ की है और बहुत नज़दीक हरम शरीफ से बहुत नज़दीक उतारे और मदीना में भी बहुत नज़दीक उतारे खाना पीना सब बात सब जा बहुत अच्छे से अच्छे कराए और जितने भी अभी हाजी गए थे अस्सी नौ सब ने इनका नाम लिए कि लाइबा टूर के ऐसा टूर ही नहीं है तो आप सभी से गुजारिश है कि आप लाइबा टूर से ही आप जाया करो हो सके उतना ज़्यादा से ज़्यादा जाओ